दोस्तों देख सकते हैं मेरे गांव में और मेरे नदी में पानी आ गया है। अरे बारिश का मौसम है, पानी गिरने से नदी भर रहा है धीरे धीरे। शायद और पानी गिरेगा तो और भर सकता है। वो दिख रहा है, वो स्टैचू दिख रहा है, वहाँ तक पानी भर जाता है बरसात के मौसम में। पर ये फर्स्ट बारिश है, इसीलिए शायद तक अभी तक आधा भरा है। अगर अभी बारिश गिरना स्टार्ट हुआ तो पूरा भर जाएगा नदी में। हम लोग को नदी पार होने में भी मुश्किल होता है यहाँ से। यहाँ बच्चे लोग खेलने आते हैं।